नमस्ते दोस्तों, तो आइए आज मैं आपको दिखाती हूँ आलू की खेती कैसे की जाती है। तो देखिए ये है मेरे आलू खेत में गाँव गई थी। तो गाँव में आलू खड़े थे तो सोचा मैं आपको वीडियो बना के दिखा दूँ। तो देखिए ये आलू खड़े हुए हैं, इसमें वाइट कलर के खूबसूरत फ्लावर भी खिलते हैं। तो देख सकते हैं, जिन लोगों ने देखे नहीं है तो वो देख लें। वाइट कलर के फूल भी आते हैं आलू में, तो खूबसूरत है। आलू के प्लांट भी दिख रहे हैं हरे भरे। आप देख सकते हैं, मेरा बेटा भी बहुत एंजॉय कर रहा है, उसको भी अच्छा लग रहा है। खेत में आलू देख रहा है वो भी।